हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप? आशा करती हूँ बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बड़ी खुश हूँ। और देखिए, आज मैं शाम को मेरे पास थोड़ी सी चने की दाल बची हुई थी, तो मैं उससे कुछ बना के दिखाने की कोशिश कर रही हूँ आपको। तो देखिए मैं किस तरह से बना रही हूँ, और इसके लिए मुझे जो चीज़ चाहिएगा तो मैं आपको वो दिखा रही हूँ। देखिए, मैंने सोयाबीन की जो बड़ियाँ होती हैं उसको मैंने ली है, इसको भिगो के रखा है मैंने, और इसको मैं ब्लेंड करूँगी। इसमें ये रखा है, और इसके लिए मुझे क्या चाहिए, थोड़ा सा बेसन भी, थोड़ा सा बेसन को मैंने ऐसे भून के रखा है सूखे, इसमें ऑयल वगैरह कुछ नहीं है। मैंने इसको थोड़ा सा इसके भून के लिया है, और इसमें चाहता कि बेसन में जो कच्ची महक है वो ना आए, इसलिए मैंने इसको रखा है। ये है, और मेरा इसमें लगेगा देखिए नमक, लाल मिर्च, थोड़ी सी काली मिर्च, यहाँ पर मैंने 3 बड़ी इलायची रखी है, 2 सूखी मिर्च रखी है, और ये हरी धनिया, और छोटे से मैंने 2 प्याज लिए हैं। आप चाहे तो मीडियम साइज का 1 प्याज ले सकते हैं। और ये देखिए लहसुन, थोड़े से 10-12 लहसुन की काटे हैं, और ये हरी मिर्च है। इतना ही सामान मुझे लगेगा। और देखिए इससे मैं आपको अभी दिखाती हूँ कि मैंने जो दाल रखा था, इसको दाल को, और ये जो है आपका सोयाबीन की बड़ी है, इसको मैं ब्लेंड करूँगी। तो ब्लेंड करके मैं आप फिर आ रही हूँ आपके पास। तो देखिए मैंने इसको ब्लेंड कर लिया है, और ब्लेंड करने के बाद देखिए इस तरह से ये बनेगा। बहुत ज़्यादा अगर थोड़ा सा टाइट हो जाता है तो कोई बात नहीं है, तो ऐसे होना चाहिए बिल्कुल। देखिए नरम नरम सा है, इस तरह से होना है इसको। और इसमें मैंने जो भुना हुआ बेसन रखा था उसको मैं मिलाऊंगी, तो थोड़ा सा और ये टाइट हो जाएगा। इस तरह से इसको बेसन को मिलाना है। इसमें मैंने थोड़ा सा प्याज दिया है, यहाँ पर जो मैंने प्याज रखे थे उसमें से थोड़ा सा मैंने प्याज दिया है इसमें से। देखिए मैंने जो भुना हुआ बेसन इसमें रखा था इसमें, तो मैंने इसमें अभी डाल दिया है इसको, बेसन को, और इस तरह से मैं इसमें मिला लूँगी बेसन को, भुना हुआ बेसन, जिससे ये जो मेरा ये है ये थोड़ा सा और टाइट हो जाएगा। इसके बाद देखिए ऊपर नीचे करके इसको मैं मिला रही हूँ। और इसमें मैंने थोड़ा सा जो था, यहाँ मैंने आपको बताया था पहले, मैंने ये जो बड़ी इलायची रखी है, थोड़ा सा बड़ी इलायची लिया है, अब जो सूखी मिर्च थी उसमें ये मिलाया है, और ये मैंने थोड़ा सा प्याज और लहसुन इसको देके मैंने इसको ब्लेंड किया है। मैं इसको इस तरह से ऊपर नीचे करके बेसन जो है मैंने जो रखा था उसको मैं इस तरह से पूरा मिला रही हूँ, ताकि ये अच्छे से बराबर से हो जाए। इस तरह से जो बेसन मिलाने से इस जो बहुत थोड़ा सा पतला जो है ये ठीक हो जाएगा। ये मेरा बन गया है। अब मैं इसको दिखा रही हूँ कि किस तरह से क्या करना है। आप चाहे तो जो भी शेप दे सकते हैं, तो मैं इस समय गोली बना के दिखाऊंगी। अगर आप चाहें तो इसको लंबा भी बना सकते हैं। तो देखिए इस तरह से हो रहा है। तो देखिए मैं अब इसमें थोड़ा सा, इसमें जो मैंने प्याज काट के रखे हैं, थोड़ा सा प्याज इसमें डाल दूंगी ऊपर से। तो देखिए मैंने ये थोड़ा सा इसमें प्याज डालूंगी। देखिए मैं थोड़ा सा इसमें प्याज डालूंगी। ये देखिए मैं डाल दूँ प्याज, और इसमें मैं हरी मिर्च भी डाल दूंगी, और इसमें नमक है इसमें, इसलिए मैं थोड़ा सा नमक दूंगी, और लाल मिर्च, क्योंकि पहले से दाल में नमक था इसलिए मैं इसको कम दूंगी नमक इसमें, और ये हरी धनिया भी मैं इसमें मिला दूंगी। मेरा जो है सारे मसाले जो मैंने दिखाए थे आपको, मैंने सारे सब मिला दिए हैं, और मैं इसको थोड़ा सा एक बार फिर नीचे कर देती हूँ, ये अच्छे से चारों तरफ ये मिल जाए। नहीं तो ऐसे रह जाएंगे, ऊपर प्याज और जो मसाले मैंने डाले हैं, प्याज, हरी मिर्च, धनिया, ये सब ऊपर रह जाएंगे। तो इसलिए आपको ऊपर नीचे सब पूरी तरह से अच्छे से इसको बराबर मिला लेना है। ये सब हो गया है मेरा। अब मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से बनाना है। देखिए ये सब मैंने मिला लिया है, और मैं आपको इस तरह से बना के दिखाऊंगी कि इस तरह से आप जो भी आप शेप देना चाहें अपने हिसाब से दे सकते हैं। मैं इसको थोड़ा सा ऐसे गोल, थोड़ा सा ऐसे लंबे इस तरह से बनाऊंगी, बहुत चपटा भी नहीं और बहुत गोल भी नहीं, बहुत लंबे भी नहीं, इस तरह से मैं इसको रखूंगी। मैंने आँच को धीरा कर दिया है, क्योंकि धीरे नहीं करेंगे तो ये जलने लगेगा, इसलिए मैंने थोड़ा से इसको कम कर दिया आँच को।
ये सारे भी एक साथ बन जाते हैं। थोड़ा सा जगह रख के बनाइए ना, मुझे हिलाने में परेशानी होगी। वो पी सकते हैं इसलिए इसको अगर आप कम कम बनाएं तो ज़्यादा बेहतर है। ज़्यादा बनेगा तो आपका इसलिए जितने इसमें आते हैं थोड़ा गैपिंग रख के बनाना है। तो दोस्तों, अगर मेरा वीडियो आप लोग को अभी तक बना हुआ ये अच्छा लग रहा है तो ज़रूर मुझे सब्सक्राइब कीजिए। नीचे सब्सक्राइब बटन है, उसको प्रेस कीजिएगा, आइकन बटन को प्रेस कीजिएगा और मुझे लाइक कीजिए और मुझे शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए, ज़रूर से कीजिएगा। और देखिए मैं आपके इसको और दाल दे रही हूँ, एक दो और दे दूँ इसको ऐसे दे रही हूँ। देखिए एक दो और दूँगी, ये तो हिलाने में परेशानी होगी इसलिए मैं ये जब बन जाएंगे फिर मैं थोड़े से और बनाऊंगी। अगर आप कम कम बनाएं तो ज़्यादा बेहतर है, ज़्यादा बनेगा तो आपका टूटने का भी डर है। इसलिए क्योंकि जितने इसमें आते हैं थोड़ा गैपिंग रख के बनाना है। तो दोस्तों, अगर मेरा वीडियो आप लोग को अभी तक बना हुआ ये अच्छा लग रहा है तो ज़रूर मुझे सब्सक्राइब कीजिए। नीचे सब्सक्राइब बटन है, उसको प्रेस कीजिएगा, आइकन बटन को प्रेस कीजिएगा और मुझे लाइक कीजिए और मुझे शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए, ज़रूर से कीजिएगा। और देखिए मैं आपके इसको और दाल दे रही हूँ, एक तो और दे दूँ इसको ऐसे दे रही हूँ, एक दो और दूँगी। तो हिलाने में परेशानी होगी इसलिए मैं ये जब बन जाएंगे फिर मैं थोड़े से और बनाऊँगी। तो देखिए दोस्तों, अगर आप जो है इसको अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो आप इसको नॉनवेज से बना सकते हैं, मतलब कीमा डाल के बना सकते हैं। और इसके लिए आपको मोटे कीमे की ज़रूरत है। और अगर आप कीमा नहीं खाते हैं तो इस पर आपको न्यूट्रीलैंड से बनाना है। तो मेरे बेस्ट खाने में आपको बिल्कुल वही टेस्ट आएगा। इसलिए मैंने आपको जो नहीं खाते हैं उनके लिए मैं बनाया है, ये दिखाने के लिए कि देखिए किस तरह से नॉनवेज को आप इस तरह से सिंपल वे में कैसे बना सकते हैं। तो जो नहीं खाते हैं उनको भी मन होता है कि भाई कैसे खाने में कैसे होगा खाने में ये टेस्ट, तो उनको बहुत समय की होती है कि नॉनवेज नहीं खाएंगे, नहीं नॉनवेज अच्छा नहीं लगता, तो वो भी खा सकते हैं ऐसे बना के। तो इसलिए मैंने ये बनाया है। आप जो नॉनवेज नहीं खाते हैं वो भी इस तरह से बना के खाइए, मज़े लीजिए। देखिए मेरा ये एक तरफ फ्राई हो गया है और दूसरी तरफ फ्राई हो रहा है, ये देखिए। तो देखिए दोस्तों, मैंने देखिए जो दाल बच गई थी उसको मैंने इस तरह से बनाया है, न्यूट्रीलैंड डाल के एक मज़ेदार चटपटा आपका एक बनाया है डिश। तो देखिए इसको आप कुछ भी ले सकते हैं, इसको आप शामी कबाब का भी रूप दे सकते हैं, क्योंकि इसमें मैंने जो कबाब में मसाले पड़ते हैं उसी को डाला है, इस तरह से बनाया है। तो आपकी जो है कभी भी कोई भी चीज़ बच जाता है, चावल है उसको भी आप इस तरह से बना सकते हैं, तो मज़े आएंगे खाने में। शाम को इवनिंग जो होता है ऑफिस से हस्बैंड आते हैं, बच्चे हैं वो आते हैं खेल के, तो उनको भी देना होता है। तो रोज़ एक चीज़ बनाइएगा तो कहेंगे मम्मी आपने क्या बनाया, कुछ भी। तो आप जो है इसको ऐसे कभी ये इस तरह का, कभी आप और कोई मसाला डाल के तो बनाइएगा तो बहुत अच्छा लगेगा बच्चों को और हस्बैंड को भी अच्छा लगेगा, आपको भी अच्छा लगेगा कि किस तरह से बनाया है। तो देखिए खाइएगा और बताइएगा किस तरह से मैंने बनाया, आप लोग को कैसा लगा बना हुआ मेरा ये डिश। तो फ्रेंड्स देखिए ये जो मैंने यहाँ पे बना के रखे हैं और मैं यहाँ पर डाल रही हूँ और थोड़े से हो ही गए हैं ये। तो इसको जो है आप इसको शामी कबाब भी कह सकते हैं, क्योंकि ये इसमें जो मसाले पड़े हैं ना बिल्कुल वो शामी कबाब में ऐसे ही पड़ते हैं मसाले। तो मैंने ये बनाया है, इसको स्नैक्स में बोल रही हूँ, लेकिन ये अगर आप देखा जाए तो ये आपका शामी कबाब भी इससे हो जाएगा, क्योंकि अगर आप इसमें मीट छोड़ती हैं तो शामी कबाब हो जाएगा। और मैंने इसको न्यूट्रीलैंड से बनाया, इसे ये भी स्नैक्स की तरह है ये। तो ये है आपका मेरा बन के तैयार हो गया है। और इसके साथ जो है मैंने बनाई नहीं है चटनी, लेकिन अगर हरी धनिया की चटनी बनाती हैं तो बहुत अच्छा लगेगा। और आप टोमेटो सॉस के संग भी इसको खा सकती हैं, तो आपको जो भी अच्छा लगता है। आप चटनी बनाना चाहें तो चटनी के संग खाइए, और अगर आप टोमेटो सॉस के साथ चटनी मिला के खाना चाहें तो और अच्छा लगेगा, तो उस तरह से खाइएगा। आपको और ये है मुझे बताना है कि
मैंने कैसे बनाया है, क्योंकि आप खाएंगे आप तब आपको कैसा लगेगा। आपको जो है मुझे सब्सक्राइब करना है और मुझे आइकन बटन प्रेस करना है आप लोगों को, और कमेंट्स करना है, क्योंकि कमेंट्स करेंगे तभी मुझे मालूम चलेगा कि मैंने कैसे बनाया है, क्या बनाया है। ऐसे तो मुझे पता नहीं लगेगा। इसलिए आपको आप बता रही हूँ कि आप ज़रूर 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 मुझे सब्सक्राइब कीजिए, आइकन बटन को प्रेस कीजिए, कमेंट्स कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और देखिए मैं फिर दूसरे रेसिपी के साथ आ रही हूँ अगली बार।